भाई साहब, ये कुत्ता तीर मारता है तो फल से जूस तैयार होता है। जूस पिला दो। ये घोड़ा गाकर खेती कर रहा है। जागे जागे रहते थे, खोए खोए रहते थे। ये शुगर सबको खेती करने के लिए मोटिवेशन दे रहा है सिस्टम पार देंगे। और फुल जोश में कहता है कल 9:30 बजे यहाँ पे पहुँच जाना। सभी जानवर 9:30 बजे खेती बाड़ी करने पहुँच जाते हैं। बिल्ला इधर से खाली बोतल डालता है तो गाय न्यूज पढ़ते पढ़ते दूध देती है और दूध को पहुंचाने के लिए कुत्ता भेड़ की सींग पकड़कर। इधर बिलौटा लाल कपड़े दिखाता है तो सांड आकर इन फलों को ये प्राणी नई टेक्नोलॉजी से इकट्ठा करता है। और इधर ये कुत्ते जब छमिया डांस करते हैं तब मुर्गा भी भर भर के अंडे देते हैं। इतनी मेहनत करने के बाद सभी जानवर फल सब्जियों को ट्रेन से बेचने जाते हैं।